एक बार फिर से आपका हिंद डिफेंस एकेडमी में। तो आज के वीडियो का टॉपिक क्या है हमारा, जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है कि भैया दौड़ते समय सांस कैसे लेनी है और बहुत जल्दी सांस फूलने लग जाती है। ठीक है, तो सबसे पहले एक मेजर रीज़न जो होता है वो मैं आपको बता दूं कि होता है आपकी डाइट। अगर आप डाइट सही से नहीं लेते हो तो एक वो रीज़न हो जाता है आपका जल्दी सांस फूलने का। ठीक है, तो अब से हाँ एक चीज़ और यार, थोड़ा सा धीरे धीरे बोलूंगा क्योंकि यार लोगों को बहुत शिकायत है कि भैया 2 मिनट के अंदर पूरा वीडियो खत्म कर देते हो। तो अब से धीरे धीरे बात होगी, एकदम आराम से। ठीक है, भले वीडियो लंबा हो जाए, पूरा देखना लास्ट तक, पूरी जानकारी मिलेगी। दौड़ते समय सांस लेनी कैसे है। ठीक है, अब दौड़ते समय सांस लेनी है उससे पहले एक चीज़ ये जान लें कि सांस फूलती क्यों है। ठीक है, सांस फूलती क्यों है जल्दी से, मतलब कि आप 100 मीटर 200 मीटर दौड़े, 1 किलोमीटर दौड़े और सांस फूलने लग जाती है। उसका रीज़न क्या होता है? उसका सबसे बड़ा रीज़न है, पहली बात तो ये है कि आप जब भी रनिंग स्टार्ट करो तो आप ये ध्यान रखो, आप अगर 5 किलोमीटर की तैयारी कर रहे हो, 10 किलोमीटर की तैयारी कर रहे हो, ठीक है, क्योंकि मेरे पास काफ़ी सारे क्वेश्चन आ चुके हैं, कमेंट्स आ चुके हैं और इंस्टाग्राम पे भी काफ़ी ज़्यादा पूछा जा रहा है। ठीक है, तो एक चीज़ आप लोग याद रखो, आपकी डाइट बहुत फोकस्ड डाइट होनी चाहिए। ठीक है, अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो नीचे वीडियो में कमेंट कर देना, उसके बारे में वीडियो हम बना देंगे। ठीक है, आपको करना क्या है, सबसे पहले ये समझो कि आपको कभी भी खाली पेट रनिंग नहीं करनी है। मतलब इसका नहीं कि आप खाना खा के रनिंग करो, ऐसा भी नहीं है। आपको करना क्या है, आपको कुछ हल्का फुल्का खा के आधे घंटे पहले या 45 मिनट पहले, ठीक है, कुछ भी। और जिनका वेट मतलब कम है, वेट नहीं बढ़ रहा है, उनको क्या करना, उसके लिए मैंने आपको बताया था 15 दिन के अंदर रिजल्ट उसके अंदर भी है। ठीक है, तो करना क्या है, आपको कुछ भी खा के, या तो आप केला खा सकते हो, या तो फिर अगर आप शाम के समय रनिंग करने जा रहे हो तो आप जो होता है कर्ड के साथ दही, मतलब दही के साथ एक केला खा सकते हो, जिसमें आपका फैट भी, वेट भी बढ़ता है। ठीक है, तो उसको खाने के बाद मतलब आपका क्या है कि जो सांस फूलने वाली दिक्कत है वो खत्म हो जाएगी। या तो दलिया, ओट्स, जो भी आप खाना पसंद करते हो, लेकिन वो जब भी आप रनिंग करने जाओ उसके 1 घंटे पहले, क्योंकि जब आप रनिंग करने जाओ तो पूरी तरीके से डाइजेस्ट हो गया हो, इस बात का ध्यान रखो। सेकंड थिंग, मतलब दूसरी बात क्या होती है वो समझो। हमारे लंग्स क्या होते हैं, फेफड़े ऑक्सीजन लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। ठीक है, तो आप लोग करते क्या हो कि आपका जब पॉस्चर बिगड़ा हुआ होता है तब आपकी सांस में लेने में दिक्कत होती है। जब आप रनिंग करते हो तो आपके शोल्डर क्या होते हैं, डाउन होते हैं, मतलब झुके हुए होते हैं। उससे होता क्या है, फेफड़ों में पड़ता है दबाव, तो आप पूरी तरीके से सांस अंदर नहीं ले पाते हो। इसका मतलब है कि ऑक्सीजन अंदर नहीं जा रहा है, ना कार्बन डाइऑक्साइड सही से बाहर जा रहा है। ठीक है, तो आपको करना क्या है, अपने चेस्ट को थोड़ा सा एक्सपेंड करना है, बिल्कुल नहीं, ताकि जब आप सांस लो तो पूरा अंदर पूरी तरीके से आनी चाहिए। जब कार्बन डाइऑक्साइड CO2 छोड़ेंगे आप तो पूरा आपके लंग खाली हो जाने चाहिए, तभी आपकी जो फ्रेश एयर है, दूसरी ऑक्सीजन, वो अंदर जाएगी, आपका स्टेमिना बढ़ेगा, आपकी स्पीड बढ़ेगी। तो ये बहुत ध्यान देने वाली बात है कि आपको पूरी तरीके से चेस्ट को, पूरी तरीके से नहीं मतलब कि, लेकिन हाँ इतना रखना है कि आपके शोल्डर पूरे डाउन नहीं होने चाहिए, पूरे झुके हुए शोल्डर नहीं होने चाहिए। और दूसरी बात, आपको रनिंग के पहले 15 मिनट वार्म अप बहुत जरूरी है। ठीक है, आपकी बॉडी को एक ये बताने के लिए कि हाँ कुछ वर्क होने जा रहा है, आप समझ रहे हो, जैसे किसी के घर में एंटर करते समय डोरबेल बजाते हैं उस तरीके। ठीक, तो ये तो हो गई बात। अब अगर बात करें कि अगर बीच में मान लो ये सब करने के बाद भी दौड़ में सांस फूले तो क्या करना है, आपको करना क्या है कि सबसे पहले तो आपको ये करना है कि सांस पूरी तरीके से अंदर लेनी है और पूरी तरीके से बाहर छोड़नी। वो कॉन्सेप्ट सबको पता है कि नाक से सांस लेनी, मुंह से छोड़नी, वो सबको पता है, वो घिसी पिटी बातें नहीं बताने वाला हूँ मैं, फिर भी आप एक बार समझ लो। पूरी तरीके से सांस अंदर ले और मुंह से पूरी तरीके से खाली करने फेफड़े, ध्यान रखो। लंग्स का क्या होता है, जब आप थोड़ी सी मतलब हल्की सांस लेके फिर छोड़ते हो तो आपका जो लंग्स का डायफ्राम होता है ना, तो उसके बाहरी हिस्से में सिर्फ हवा मतलब ये जाती है ऑक्सीजन। ठीक है, आपको करना क्या है, पूरी तरीके से इन्वॉल्व करना है उसको। ठीक है, और दूसरी बात, आपका मेंटल फोकस बहुत बिगड़ता है अगर आपकी ब्रीदिंग में प्रॉब्लम होती है, ध्यान रखना। तो आपका जब मेंटल फोकस बिगड़ेगा इसका मतलब है आपकी रेस कभी नहीं हो सकती। तो इस बात का ध्यान रखना, फेफड़े पूरी तरीके से खाली हो जाने चाहिए और जब आप ऑक्सीजन लो तो पूरी तरीके से भर जाने चाहिए। उसके लिए आपको पॉस्चर ठीक करना पड़ेगा। रनिंग के पहले आपको प्रॉपर से आपको क्या करना पड़ेगा, आपको वार्म अप करना पड़ेगा, तब क्या कि आपकी बॉडी यूज हो जाए उससे। लास्ट बात बताते हैं इसके बारे में, और हाँ जिसको भी कोई भी प्रॉब्लम हो कमेंट्स करके बता दो, उन्हीं का वीडियो लेके, उन्हीं की बातचीत लेके हम वीडियो बनाते हैं। ठीक है, तो करना क्या है, जब आपको लग रहा हो कि हाँ लास्ट में एकदम से मतलब देखो, अब मान लो हमने बता दिया कि हाँ पूरी सांस अंदर लेनी, पूरी छोड़नी, तो वो क्या होता है, जब आप 1600 मीटर स्पीड रनिंग कर रहे होते हो तो नहीं हो पाता ये। ठीक है, नहीं हो पाता ये। तो जब आप मैराथन करोगे 1600 मीटर के लिए, तो यही है, बस मुंह से, नाक से सांस लेनी है, मुंह से छोड़नी है, जितना अच्छा पोस्चर रखोगे उतना सही आपका रहेगा। ठीक है, और दूसरी बात, जो मैराथन रनिंग कर रहे हैं उनको क्या करना है, अगर आप लोग पूरा ये कॉन्सेप्ट नहीं समझ पा रहे हो कि आपको नाक से पूरी तरीके सांस लेनी है, मुंह से पूरी तरीके छोड़नी, तो आपको क्या करना है, जब आपको लगे कि आप रुकने लगे हो, आपकी सांस एकदम से फूलने लगी, आप मतलब अब इसके आगे एक कदम भी नहीं चल पाओगे। ठीक है, जब एक कदम भी नहीं चल पाओगे, कुछ ऐसा लगने लगे, तब आपको क्या करना है,
नैनो सेकंड में काम होना चाहिए, ये समझ लेना पूरी तरीके से। और पूरी तरीके से जितना भी आपको आप अंदर ले सकते हो हवा सांस, मतलब ऑक्सीजन, उतना आपको लेना है, ठीक है। जितना भी आप कर सकते हो पूरी तरीके से नाक से ऑक्सीजन अंदर लेना है, जितना भी हो सके उतना, और पूरी तरीके से मुंह से बाहर छोड़नी हवा, ठीक है, जितनी भी हो सके। तो उसके बाद आप देखोगे आप कितना भी थके हुए हो, आप कितना भी स्टेमिना आपका गया हुआ हो। और हाँ, स्टेमिना के लिए जो पाउडर अपना सप्लीमेंट लॉन्च होने वाला है वो 14 नवंबर को लॉन्च होगा। अभी से आपको बता देता हूँ, उसका डिस्क्रिप्शन में हर वीडियो में मिल जाएगा, आप वहाँ से बेस्ट बाय कर सकते हो अफोर्डेबल प्राइस पे, ठीक है। तो स्टेमिना आपका बूस्ट वहाँ से हो जाए, कोई दिक्कत नहीं। तो आपको करना क्या है, नाक से पूरी तरीके से सांस ली और मुंह से पूरी तरीके से छोड़ देनी, पूरे फेफड़े खाली कर देने, ठीक है। तो उसके बाद आप देखोगे आपको 100 मीटर, 50 मीटर, 500 मीटर, 1 किलोमीटर आराम से रनिंग कर पाओगे। ये मैंने खुद अपने ऊपर आजमाया हुआ है, किया हुआ है, इसलिए आपको बता रहा हूँ, ठीक है। और दूसरी बात, सारी वीडियो को इतना पसंद करने के लिए बहुत बहुत थैंक यू यार, क्योंकि नया चैनल था और इतनी जल्दी आपने इसको समझ लिया कि हाँ कॉन्सेप्ट क्या है इसके। तो इस चैनल पे बने रहो, डेली एक भी दिन मिस नहीं करूंगा मैं, और डेली का कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे सारे आपके, और आपकी जो रनिंग में जो भी प्रॉब्लम होंगी, जो भी इश्यूज होंगे, सारे इश्यूज खत्म कर दूंगा मैं, ठीक है। तो आपको डेली बने रहना पड़ेगा। उसके लिए आपको क्या करना है, सब्सक्राइब करने के बाद हिंद डिफेंस एकेडमी, सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।